ये नहीं बस बस हो गया बस वो हो गया। सो वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। और आज का दिन कोई ब्लॉग बनाने का नहीं था, बिल्कुल भी कोई मूड नहीं था, पर फिर भी आज हम ब्लॉग कर रहे हैं बिकॉज सोहेल भाई की जो गाड़ी है बुलेट, इसका जो आगे का मास्क होता है हेडलाइट का, छोटा सा जो कैप होता है वो टूट चुका है। तो उसी के रिगार्डिंग अभी हम बालूगंज जा रहे हैं और बालूगंज में जाकर उसको लगवाएंगे, फिटिंग कराएंगे। तो सोहेल साहब ने बोला कि यार चलो मेरे साथ, तो मैंने कहा चलते हैं, ठीक है। और एक हमारे फ्रेंड हैं तो वो भी बुला रहे थे, यार भूसा लेकर आओ, भूसा देखनी है, तो वहाँ पर भी उनको भी मिलते हुए चलेंगे। इसीलिए हमने आज भूसा निकाल ली और ब्लॉग भी बना रहे हैं। और आज हमने माइक चेंज कर दिया है अपना, जो हमने बोया का B1 लगाया था वो सक्सेस ही नहीं हो पाया। बहुत कोशिश करी मैंने, 4-5 बार मैंने उसको लगाने की कोशिश करी थी हर तरीके से, पैडिंग के अंदर पैडिंग के बाहर, पर वो सक्सेस ही नहीं हो पा रहा था। फिर लास्ट हार के मैंने सब कुछ ख़त्म करके मैंने ये विदाउट पावर माइक है, वो पावर माइक था, बोया B1 पावर माइक, ये विदाउट पावर माइक है। तो फिर मैंने ये लगाया, ये भी बोया का ही है पर ये उससे ज़्यादा सही है और एक्चुअल में इसकी आवाज़ भी सही आ रही है। और आई होप अब आपको इस ब्लॉग में आपको अच्छी आवाज़ सुनने को मिलेगी। मेरी वॉइस जो रिकॉर्ड हो रही होगी वो सही आवाज़ रिकॉर्ड हो रही होगी। पहले मुझे लग रहा था कि शायद मेरे हेलमेट में प्रॉब्लम है, ये एक्सर का जो हेलमेट लिया है, मुझे लगा हेलमेट चेंज करना पड़ेगा, पर हेलमेट में कोई दिक्कत नहीं है। पर हेलमेट में एक हमसे थोड़ा सा एक खराबी आ गई है हमारे हेलमेट में। इसका जो विंड ग्लास है, ये ब्लू हो गया है, पूरी डिस्प्ले इसकी ब्लू दिखाई दे रही है, वो चेंज करनी पड़ेगी, वारंटी में है। और आज हमने अपना ब्रांडिंग करवाया है, ये YouTube वाशिद खान, इसको प्रॉपर तरीके से मैं दिखाऊंगा आपको यहाँ पर। तो गाइस ये है आगरा का रावली चौराहा एंड मेरे को यहाँ से लेना है राइट मोड़ के, एंड ये साइड में लकोजी शोरूम है मेरे राइट हैंड साइड पे, यहीं पर मुझको लेना है। ये मेरे फ्रेंड का है शोरूम, लकोजी शूज, एंड उसी साइड है क्या शोरूम बस वाले भैया समझ में ही नहीं आ रहा किसका सिग्नल खुला है किसका नहीं खुला। तो हम भी निकल जाएंगे हम भी निकल जाएंगे। और पहुंच गए हम। शाकिब बाबू माय फ्रेंड, ये भी कैमरा भी चल रहा है। हाँ बहुत शानदार कैमरा वहाँ कर रहा हो। ये भीड़ काय की लगी हुई है? अरे वो लोगों में स्टाफ में लगा। अच्छा तुमने कमाल कर दिया है। सही है। आदमी की वो है इसमें है व्यवस्था ना सीट लग जाती है, वो तो हट जाता काउल। अच्छा तो इस पे सीट लग जाती है। ये हट जाएगा, काउल हट जाएगा, सीट लग जाएगी। अच्छा ये
ये स्टेशन में है। तो आओ यार सोहेल भाई, तुम ये सब बताए हुए हो, ये आगरा में पूरे हैं। ये बहुत शानदार गाड़ी है। कितने की पड़ी उसका ये? 1560। 1560 की। कहाँ से? दिल्ली शोरूम का? दिल्ली गुड़गांव। और हमें अभी इस समय बुलेट पर रॉयल इनफील्ड की, और ये हमारे फ्रेंड हायाबूसा ट्राई कर रहे हैं। शाकिब को उसके साउंड बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा लाउड है ना, इसलिए एमजी रोड पर विदाउट हेलमेट बाइक चला रहे हैं शाकिब। और सोहेल साहब भी हमारे बिना हेलमेट है। सो गाइस, अभी हम यहाँ पर शूट करा रहे हैं फतेहाबाद रोड पे। एंड ये पेंटिंग जो बनाई है आगरा में बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनाई है। इस पूरे वॉल पर, सामने वाली वॉल पर भी बनी हुई है, उस साइड और इस साइड भी बनी हुई है। तो हम यहाँ पर अभी फ़ोटो सेशन कर रहे हैं बाइक के साथ में, और काफ़ी अच्छी तरीके से डेकोरेट की गई है ये वॉल। ये नहीं बेटा, ये नहीं वॉल पैक करो। ये वाला गिवेंची सो नाइस। काफी अच्छा डिजाइन है ये। डिजाइन ये है। अभी आप लुइस वुइटन का दिखा रहे थे, एक लुइस वुइटन पिंक कलर में था शायद। पिंक, एक तो ये है कॉन्सेप्ट। हाँ, एक ये है कॉन्सेप्ट, ये वाला, ये लेडीज में जी। ये कॉन्सेप्ट है लेडीज में, सबकी पीआर में। काफी अच्छे शूज है। ये है कॉन्सेप्ट। मुझे सबसे बढ़िया ये वाला लगा, ब्लैक कलर में, गिवेंची का। बढ़िया है ना सोहेल सिद्दीकी? बढ़िया। ये है कॉन्सेप्ट, नाइस। और ये शोरूम है हमारे शाकिब भाई का। शाकिब भाई अपना डिस्क्रिप्शन दीजिए वीडियो में। मैं डिस्क्रिप्शन, ये स्टेलेटोस का शोरूम है भाई। यहाँ पे सारा लेडीज का है, लेडीज किड्स और पर्सेस हैं यहाँ पे बहुत बढ़िया। आप देखो इधर से, किड्स भी है हमारा, काफी अच्छा कलेक्शन है। ये लेडीज का है, लेडीज एंड किड्स पूरा इधर से। ऑल्सो बॉयज, सारे पर्सेस भी लगे हुए हैं, सारे विंटर कलेक्शन, समर कलेक्शन। अपना एड्रेस दे दो, कहाँ पर है, किस जगह पे? LIC कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स नियर रावली मंदिर, दौलपुर हाउस, MG रोड। ऑन MG रोड है हमारा शोरूम, ऑन MG रोड। स्टील टोस एंड ऑल्सो लकोजी भी है बगल में, लकोजी भी। पूरा तरीके से पूरा। मैं चाहता हूँ आप आएँ, और वाशिद खान के ब्लॉग के थ्रू आएंगे तो आपको 25% डिस्काउंट मिलेगा थ्रू वाशिद खान ब्लॉग। सो गाइज, अगर जो मेरा ब्लॉग देख के यहाँ पर आ रहा है तो उसको 25% का डिस्काउंट मिलने वाला है, बहुत ही शानदार वाला। एंड जो प्रोडक्ट है वो वेरी प्रीमियम क्वालिटी के हैं। यहाँ पर्स भी है, पर्स भी बहुत प्रीमियम क्वालिटी में। एंड शूज, लेडीज, जेंट्स, किड्स सब मिलेगा ऑल ओवर। रतन साहब, अच्छा है जोएल भाई। भाई तुम पे ये भी छोटी पड़ रही है। कोई सी भी बाइक दे दो वो छोटी ही रहेगी। वो बिलड़ी ऐसी लग रही है। वो भी रखती है। पहले पल्सर खरीदी थी आपकी शोरूम से, लोग उसको भी कहते थे, वो 2009 में खरीदी थी, तब कहते थे पल्सर छोटी है, बुलेट भी छोटी है। ठीक है, चलो ठीक है, ठीक है भाई। क्या आइडिया, 6 फुट 2? नहीं ज़्यादा है, लगभग 7 फुट की करीब है। 7 फुट है ये। 6 तो इनकी व्हाट्सएप कर दिया तारा। हाँ, गाइस एक बड़े बिजनेस का प्लान कर रहे हैं और उसी प्लानिंग में लगे हुए। तभी ये जो बात चल रही थी तो
उसी की अभी हम प्लानिंग कर रहे हैं। जैसे ही अगर वो सक्सेसफुल हो जाता है तो फिर डेफिनेटली बताएंगे। और आई होप, कोशिश पूरी कर रहे हैं कि कुछ हो जाए। और आज का ब्लॉग यही करते हैं स्टॉप। इस ब्लॉग को अब करते हैं बाय बाय, क्योंकि हमको भी बहुत लेट हो गया। अभी मुझे थोड़ा सा शॉपिंग भी करना है। आज एक वेडिंग में जाना है, अटेंड करनी है। सो